जिन लोगों का आगे एग्जाम है टाइपिंग में? बस घबराए नहीं, वो 10 मिनट का पहले 31 मिनट का पूरा सेशन है जो टाइपिंग है, 2 से 2:40 का है ना। तो शुरू के 10 मिनट तो वो जो आपका प्रैक्टिस जो आपके कीबोर्ड की जो की है वो उसमें कुछ चल रहा नहीं चल रहा कुछ के ज़्यादा घुमा रहा है कि कम? नहीं, बहुत सिंपल है। 10 मिनट की प्रैक्टिस, 3 मिनट का ब्रेक, फिर 15 मिनट का डीएसटी, फिर 3 मिनट का वेरिफिकेशन माता जी का नाम लिखना, बस बहुत सिंपल है। अभी का बहुत अच्छा गया है। बस ये है दूसरे लोग जो टाइपिंग देने वाले हैं वो घबराए ही नहीं। जो मॉक टेस्ट होता है उससे उंगलियां सेट हो जाती है तो ठीक रहता है और इजी ही आता है। पैसेज इतना हार्ड नहीं आता है कि कुछ भी साइंस आ रहे, नॉर्मल आता है। नॉर्मल आ रहा है। तो कॉमा वगैरह ज़्यादा दिन पूछ जा रहे हैं? नहीं, फुल स्टॉप कॉमा वो भी 5-6 लाइन में, ये ज़्यादा कुछ नहीं आ रहा है। सिंपल अल्फ़ाबेट्स ही आ रहा है। इनका आगे एग्जाम कुछ बताना? घबराए नहीं, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस कर रहे हैं। प्रॉपर प्रैक्टिस होगी तो इंसान घबराएगा नहीं, और अगर प्रैक्टिस होगी तो घबराएगा। आपने कितनी स्पीड आई है बता रहे? स्पीड नहीं बता रहे, की स्ट्रोक बता रहे हैं। तो मेरे 2008 हुए हैं। 2008 जी था। कुछ बताना चाहो जिनका आगे एग्जाम में क्या करे ना क्या करो? टाइपिंग की भी तैयारी करो और मैथ्स रीजनिंग अच्छी रखो और कंप्यूटर भी बहुत। हाँ, टाइपिंग के बारे में कुछ बताओ। टाइपिंग मतलब लोग डर रहा है कि टाइपिंग में कुछ मतलब फास्ट लिखो यार, और वर्ड्स तो आते हैं थोड़े अच्छी लेवल के आते हैं। ठीक ठाक, ज़्यादा नहीं पूछ रहे? नहीं ठीक ठाक। पैराग्राफ सरल था क्या? पैराग्राफ कैसा था? पैराग्राफ भी ना? हाँ वर्ड वर्ड्स से आए? मैंने 1700 के 2000 आते हैं टोटल। 2000। हाँ 1700 आपका करेक्ट है ना? हाँ। अच्छा, कुछ बताना चाहो उन लोगों को जिनका आगे कुछ? बस सारे सब्जेक्ट की तैयारी रखो, 250-300 नंबर से ज़्यादा का टारगेट लेके चलो। अच्छा, बस थैंक यू। एग्जाम है तो टाइपिंग में क्या गलती ना करें? बस एक्यूरेसी पर ध्यान दो, बाकी टाइपिंग तो इजी ही थी काफ़ी। कितनी स्पीड आई आपकी? स्पीड तो नहीं, की डिप्रेशन 90 थे। 90 और सर बाकी तो ऐसी कोई दिक्कत थी नहीं, नॉर्मली वर्ड्स थे, कोई ज़्यादा टफ भी नहीं थे। कॉमा वगैरह भी कम ही थे। जिनका आगे एग्जाम है टाइपिंग का है, इन्हें कुछ बताना? हाँ नॉर्मली है, बाकी डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आराम से कुछ चिल करेगा।